साला रास्ता किधर है? इधर ही है ना। आजा आजा, मिल जाएगा उगलने को। देख के आना बस। जो रास्ता दिख रहा है जा रहा हूँ। सबको एकत्रित होना यहाँ पर। तो सही। ये ड्राइविंग गुड है क्या? ड्राइविंग गुड ड्राइव करने का। अरे मतलब गिरे तो मरेंगे। तू जा आगे, इसको आगे भेज। अबे खड्डा है, तू जाना है। आजा कुछ नहीं है, आगे तो मेन है, आगे बस बैठेंगे। ओई यहाँ आसमान की ऊंचाइयों में चारों तरफ कोहरा ही कोहरा कोहरा ही कोहरा। भाई
भाई बस बस अब अपने को लैंड करने का। अब लैंडिंग करा दे। अब लैंड करना है। अरे नहीं भाई, 100-200 ज्यादा ले ले लेकिन लैंड करा दे। अच्छा 500 ज्यादा ले ले लेकिन लैंड करा दे। लैंड करा दे बस। रह गया। बढ़िया फोटो खींच ले, बढ़िया से आए खड़ा कर दो। आपको फोन देना। तो ऊपर जाना तो यहाँ से क्लाइंब करना पड़ता है ऐसा? पीछे से जहाँ से मैं चढ़ने को बोल रहा हूँ वहाँ से क्लाइंब करना पड़ता है। यहाँ से क्लाइंब करना बहुत सही जगह है। सही जगह खाली है। बैठ जा। फोटो खींच रहा है फिर। बंद करके चढ़ जाए, पैदल पैदल चला जाए। पैदल चला जाए ऐसे में। और हम आए यहाँ से, ये सब भीड़ हो रही थी, लड़की को पकड़ पकड़ दिखा रहा था। हम आए 4 जन के बंदे यहाँ पकड़ पकड़ कर वो तो मुँह देख। कहाँ गए थे? यहाँ से नीचे गए थे। यहाँ से उतर के गए थे, ये इधर से उतर के वो यहाँ साइड। चलेगा चलेगा कुछ भी। ये चालू है वीडियो? हाँ चालू ही है। गोल्डन ऑन कम से कम 15 मिनट का ब्लॉग भाई बाकी ये बहुत सही जगह है यार। ऊपर अगर गया हो ना कोई इंसान, लाओ घुमाओ धक्का दे दो। यार एक भी रास्ता बना हुआ है क्या लाला का? कौन सा? ये नाला है और ऋषिकेश रोड जाते हैं ना। हाँ वही है ये। करण अभी तक जा रहा है कुलदीप, अब रुका है। गहराई तो है। वापस बैठ। अरे भाई कितना नीचे होगा ये? फट जाएगा इंसान, खत्म हो जाएगा ये। टमाटर नहीं बनेगा। मेरी खींच तो कुलदीप इस फोन से। पहले तो छिल जाएगा है। कहाँ पे बैठो बता? वहीं बैठ जा, मैं बैठा था मस्त फोटो खींचता हूँ। ओह बिना भाई डेढ़ मत बना रही। हार्ट बीट। बैठ रहा हूँ तो जुकाम ठीक हो रहा है, चल रहा हूँ तो फिर जुकाम हो रहा है। गर्मी और थोड़ा धूप पानी वानी पिया ना, गर्म पानी हो गया। सर्द गर्म सर्द गर्म। दादा अब चला गया।
पंजा देखो इन्हें, दिखा रहे हो तो देख रहे भी नहीं है तुम तो। हाँ पे थोड़ा सा अब अंदर लेपर्ड दबा और कुत्ते में कैसे फर्क करोगे पहचान करोगे? नाखून का नाखून का। आगे नाखून के निशान देते हैं। इसमें तो नहीं है, इसमें नहीं है ना, तो कुत्ते के नहीं है ना। और इसका ऐसा अंदर दबा हुआ है। जो नाखून और ये अंदर दबा ये के दोनों चलता है। अच्छा जब ऐसे करके शिकार खड़ा का टाइम होगा। होता है तब निकालता है, अच्छा अंदर दबा के चलता है। और ये मॉर्निंग का तुमको लग रहा है? नहीं, ये कैसा इसके अंदर है। तो लेपर्ड के अंदर होते हैं। और ये वाला पंजा देखिए गोल होता है ना, गोल पंजा ये कुत्ते में नहीं होता ये। यहाँ से गया होगा। सबूत मिटा दो। इधर हो गया